इधर देखिए दोस्तों, क्या आपके गुड़हल के पौधे पर जादू का पिटारा अभी तक नहीं खुला है? अगर नहीं खुला है तो उसके खुलने का राज मैं बताता हूं। आपको बस अपने किचन से यह आलू लेना है। आलू को आपको मिक्सर ग्राइंडर में इस तरीके से पीस करके पेस्ट बनाना है और फिर इस पेस्ट को साथियों आपको आधे लीटर पानी के अंदर छान लेना है। इस तरीके से आप छान लेंगे। इसके अंदर पोटास की मात्रा बहुत अधिक होती है और भी स्टार्च भी होता है और बहुत से ऐसे सूक्ष्म पोषक तत्व हैं जो कलियां और फूल बनाने में जो है बहुत मदद करते हैं। फिर आपको जो है अपने इस पौधे में इसी को 15 दिन के अंदर अंतराल पर आप देते रहेंगे तो इस बारिश के मौसम में भी आपके पौधे के ऊपर इस तरीके से कलियां का अंबार लग जाएगा, ढेर लग जाएगा और बड़े बड़े साइज के फूल मिलेंगे। तो दोस्तों, इन्फॉर्मेशन यदि आपको अच्छी लगी हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिए।